एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और बताइए कैसे हैं आप सब। तो देखिए, स्लेट पेंसिल का वीडियो बहुत चल रहा है यूट्यूब पर, बहुत चल रहा है। बहुत से लोग स्लेट पेंसिल ईट करके दिखा रहे हैं। एक्चुअली मैं देख रही थी एक वीडियो और तो मम्मी के यहाँ पे बैठ के मैं वीडियो देख रही थी, तो हमारे पड़ोस में एक रहती है, वो कहती है ऐसे स्लेट पेंसिल तो मैं दिखा सकती हूँ। तो मैंने सोचा कि ऐसे ही मजाक में बोल रही होंगी, बट फिर जब उन्होंने बोला कि हाँ खा सकती हूँ, तो मुझे थोड़ा सा मतलब ना डाउट होता था कि ये जो खा के दिखाते हैं क्या वो सच्ची में ईट करते हैं इनको, या सिर्फ हमें दिखाने के लिए वो खाते हैं। तो फिर मैंने उनको बोला चलिए आप खा के दिखाइए, और मैंने उनके साथ कर लिया एक चैलेंज। और इतनी सारी स्लेट पेंसिल्स देखिए आप, देखिए मैंने उनको इतनी सारी स्लेट पेंसिल्स दी, और चलिए आपको दिखाते हैं कि वो कितनी देर में मतलब ये सारी स्लेट पेंसिल्स फिनिश कर पाई नहीं कर पाई। और देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा प्लीज, नेगेटिव मत लीजिएगा, मैं इनको प्रमोट नहीं कर रही हूँ।